कल एक पेशेंट थे जिन्होंने बोला कि मुझे ड्राई कफ हुआ है फ्रॉम लास्ट 15 डेज ऑलमोस्ट, और वो किस तरह से हो रहा है कि थ्रोट में मुझे लगता है कि कुछ बहुत खुश्की जैसा आ गया, बहुत ड्राइनेस हो गई है, और उसकी वजह से मुझे कफ का एक स्पाज्मोटिक कफ डेवलप होता है, जो होता है फिर होता ही रहता है, एक सूखी खांसी या खांसी का धसका लगना। ऐसे ही सेम वर्ड्स आपको लिखे हुए मेडिसिन में मिल सकते हैं। चलिए दिखाता हूँ होम्योपैथी में ऐसा कहाँ लिखा हुआ है, कौन सी मेडिसिन है जिसके अंदर ऐसा कफ होता है। आ जाइए, देखिए लिखा है कफ इन स्पाज्मोटिक पैरोक्सिज्म कॉज्ड बाय ड्राई स्पॉट इन द लैरिंग्स। लैरिंग्स के अंदर एक छोटा सा ड्राई स्पॉट आपको मिलेगा, जहाँ पेशेंट कहता है यहाँ मुझे खुश्की होता है, कुछ इरिटेशन होती है और वहाँ से खांसी डेवलप होती है। विच इच विद इचिंग इन द चेस्ट एंड थ्रोट वर्स एट नाइट व्हेन लाइंग डाउन एंड मेंशन है एंड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। अगर प्रेगनेंसी में फीमेल को इस तरह का कफ डेवलप हो जाए तो होम्योपैथी में उसके लिए बेस्ट मेडिसिन अवेलेबल है। तो अगर आपको इस तरह के कफ आज के सीज़न में हो रहे हैं, जहां आपको ड्राई कफ है, लाइंग डाउन एग्रेवेशन है, रात को खांसी ज़्यादा उठती है, धसके वाली खांसी उठ रही है, अपने नियर बाय होम्योपैथिक फिजिशियन को मिले, ही विल चूज़ अ बेस्ट मेडिसिन फॉर यू। आपको जल्दी ठीक किया जा सकता है और विदाउट साइड इफेक्ट्स, विद अ मिनिमम एंड इफेक्टिव डोजेस। टेक केयर।